बताइएगा जब स्टार्ट करिएगा तो उससे पहले रेडी है। चलिए तो नमस्कार, आपका शुभ नाम? राकेश कुमार गुप्ता मेरा शुभ नाम है। कहाँ के रहने वाले हैं? आने वाले तो कुमार के, क्योंकि वर्तमान में रह रहे हैं जो मिर्जापुर भूलना। खांसी की समस्या थी? खांसी की समस्या थी। कितने दिनों से थी? खांसी की समस्या 6 महीने से। 6 महीने से इलाज भी कराया होगा? इलाज भी करा रहे थे, अच्छा। लेकिन जो है कि अक्सर अंग्रेजी दवा की सिरप की पीती थी, सिरप आराम नहीं मिलता था, फिर वही सब लेकर जाता मिलता था, फिर आराम नहीं करता। तो ये आपका सिरप जब पता से अपने पता चला कि डॉक्टर आए हुए हैं, उसका सिरप बहुत अच्छा लिखते हैं कि लेकर के पहले ट्राई करते हैं। अच्छा। तो हमने किया आपका जो है 10 दिन तक एकदम आराम, 10 दिन से हमारी काफ़ी आराम का रिलीफ मिला है। खांसी एकदम जो है पहले रात को हमको सोते समय नहीं खांसी थी, कोई नींद नहीं आती। अच्छा। अब पी करके सो जाते हैं, खाना पीना खाने के बाद पी करके सो गए, अच्छी खांसी लगे नहीं खसखसाहट नहीं रहती थी हमेशा, कुछ आता था कफ टाइप का इचिंग होती थी। चीज होती थी, वो ये आ जाता था यहाँ तो ऑटोमेटिक लेने आ जाता था। ना निकलते बनता था ना उठते बनता था, खसखसाहट हमेशा बनी रहती थी। कितने दिन आपने सिरप चलाया? सिरप जो है 15 दिन हो गए। 15 दिन चलाया और बिल्कुल फिट है, कोई दिक्कत नहीं? कोई दिक्कत नहीं। चलिए अच्छी बात 15 दिन में आराम मिलता है। आपका सिरप बहुत अच्छा है। सिरप में हमने शुरू में लाई थी माता जी, हमने सिरप को शुरू में ही देखे तो आपने मिलाए, जो एक होता है ना कि आदमी क्या क्या सिरप में इस्तेमाल किया गया है, जो चीज़ प्रोडक्ट में इस्तेमाल किया गया वही चीज़ हम लोग घर में आयुर्वेदिक के लिए बना के, तो वही चीज़ से मिला था, उसी से हमको आराम ये कि कुछ आपका मतलब 4-5 चीज़ें अच्छी जो कोई चीज़ बड़ी बड़ी जो लाए वो हम लोग को नहीं मिलेगा यहाँ, वो बाहर ला के मिलाया गया। बाहर से आता है, इंग्रेडिएंट जो डाले जाते हैं वो कई जगह से आते हैं, इसलिए दवा महंगी होती है। लोग कहते हैं महंगा है, महंगा तब सोने सस्ता आता है जैसे आप 6 महीने परेशान थे और बाद में हमारे स्लीपेज का जो दवा इस्तेमाल या रस इस्तेमाल कर रहे हैं आप, उससे आपको आराम मिला। और अभी क्या समस्याएं हो रही हैं होने के बाद? नहीं, हमें कोई समस्या नहीं। कोई समस्या नहीं, कोई समस्या, रात को आराम से सो रहे हैं। तो चलिए अच्छी बात है। ये तो देखिए आपकी सिरप का लोग दो रहे, एक ही टाइम में बहुत आराम मिल रहा है। तो मिलेगा एक ही टाइम बस हम रात को पी के सोते हैं, हमको रात में ज़्यादा दिक्कत रहती थी। 60 रात को ही होती थी, पंखा चलने लगा ना, गले में सनसनाहट पड़ती थी, हमें जो सूती कपड़े लपेट के गले में बांध के सुना पड़ता था। लेकिन जब पी लेते हैं तो रात को जो है कोई खांसी कुछ। चलिए बहुत अच्छी बात है। चलिए बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके जो है, वही मम्मी लाए जब बताएं कि आप। और हमारे संजीव सर जो है MD हैं, इसकी संरचना इन्होंने की है, रस को बनाया है लोगों को ठीक करने के लिए। बहुत अच्छी है, बहुत अच्छी है। ठीक।